हेलो दोस्तों, यहाँ पे एक पेड़ है, मतलब बहुत पुराना है। हम घूमने गए थे और उस पर इतने पंछी, इतनी चहचहाट शाम के टाइम, और इतना इतना दिल खुश हो गया वहाँ पे जाके। क्या बता सकते हैं ये कौन सी लोकेशन है, कौन सी जगह है? जो जानता है इस जगह को वो ज़रूर बताए मुझे। शाम के समय इतनी चिड़ियाँ मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे इतनी चहचहाट हो रही थी पक्षियों की। इतना ऐसे लग रहा था मुझे पता नहीं कहाँ आ गई। उनकी आवाज़ सुन के मेरा दिल बहुत खुश हो गया। मेरे बच्चे भी चौंक ही देख के कि हम कहाँ आ गए। कैसे पंछी दूर से उड़ उड़ के आके पेड़ पर बैठ रहे थे। आपको मैं दिखाती हूँ, देखना वीडियो में। बहुत दूर दूर से उड़ के पंछी आके पेड़ पर बैठे थे। बहुत पुराना पेड़ है ये। आप मुझे ज़रूर बताना कि ये कहाँ है।